दिल्ली मधुविहार थाने के अंतर्गत मजबूर कैंप की झुग्गियों में सरेआम सट्टा और चिड़िया कबूतर चल रहा है। जब इस बारे में मधुविहार के एसएचओ साहब को बताया गया तो उन्होंने तुरंत इस पर कार्रवाई की। उन्होंने सादे वर्दी में पुलिस को वहां भेजा और 1.5 दर्जन से अधिक लोगों को गिरफ्तार किया गया। ये सट्टा कोई यामीन नाम का व्यक्ति चलवा रहा था। जिसका अभी पता लगाया जा रहा है। थाना अध्यक्ष विक्रमजीत सिंह का कहना है कि इलाके में कोई भी क्राइम बर्दाश्त नहीं होगा और ना ही होने देंगे। इसमें एसआई संजय सिंह, एसआई अंकित, एएसआई राजपाल सिंह, हेड कांस्टेबल देवेश, कांस्टेबल श्रवण और कांस्टेबल अशोक का सराहनीय कार्य रहा।